आज हम सैमसंग J5 16 का चार्जिंग कनेक्टर चेंज करेंगे। सबसे पहले इसका कवर खोलेंगे। नटें मैंने पहले से खोल दिए। अब इसका बोर्ड निकालेंगे। नया कनेक्टर लगाएंगे। चार्जिंग कनेक्टर को पहले अच्छी तरह से सोल्ड करेंगे। चार्जिंग कनेक्टर हमारा सोल्ड हो गया। हीट गन की मदद से पुराना चार्जिंग कनेक्टर निकालेंगे। पुराना कनेक्टर निकल गया, अभी नया लगाएंगे। नया कनेक्टर लग गया इसमें। ये देखें, हमारा टेक्निकल मोबाइल चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। ये देखें, बिल्कुल अच्छी तरह से फिट हो गया इसमें। अभी इसको फिट करेंगे। अब इसका रिबन लगाएंगे। LCD पैनल वाला रिबन लगाएंगे। अब इसको बैटरी डाल के चेक करेंगे। चार्जिंग केबल लगाएंगे। ये देखिए, J5 16 सैमसंग हमारा चार्जिंग कनेक्टर का मसला था, ये हल हो गया। नया चार्जिंग कनेक्टर लगा दिया। हमारे चैनल टेक्निकल मोबाइल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। हम ऐसी ऐसी अच्छी वीडियो बनाते हैं। आप वीडियो देखकर मोबाइल बआसानी बना सकते हैं।
अभी इसको फिट करेंगे।